अस्सलामुअलैकुम गाइस, वेलकम टू आमिर बर्ड शॉप अल मदीना सोसाइटी टंडोजाम। जैसे कि आपको पता है कि अल मदीना आपको हर किस्म के बर्ड्स, इसके अलावा दाना मतलब कि जितनी भी कहते हैं इसको फीड्स वगैरह वो आपको अवेलेबल है, तो बहुत ही मुनासिब रेटों में। इसके अलावा तमाम दवाइयाँ भी मिल जाती हैं हमारे पास, हर किस्म की दवाइयाँ और बर्ड्स की एसेसरीज़ भी अवेलेबल हैं, उनके बॉक्सेस। और ये बॉक्सेस वगैरह कोई वैसे भी दरख्तों पे लगाने के लिए या सवाब की नीयत से हासिल करना चाहे तो मिल जाएंगे। इसके अलावा हमारे पास कैजेस हैं, कैजेस डिफरेंट टाइप्स के, इसमें हर तरह के आपको कैजेस मिल जाते हैं। और इसके अलावा हर किस्म के हमारे पास बर्ड्स हैं, बड़े केजेस भी अवेलेबल हैं। अगर ये बड़े केजेस कोई लेना चाहता है तो ये भी मुनासिब कीमतों में दे देंगे। इसके अलावा लव बर्ड्स आप ले सकते हैं, लव बर्ड्स की काफ़ी वैरायटी है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप आएँ शॉप पर, चक्कर लगाएं। इंशाल्लाह आपको नहायत ही मुनासिब रेट में तमाम चीज़ें हम देंगे और आपको शौक़ कराएंगे इंशाल्लाह। थैंक यू फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़।